हेलो, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो आज की वीडियो है कि अगर किसी के घर पर किसी की भी फीमेल डॉग बच्चे करने वाली हो तो आप उनको कैसे करवाएं। तो सबसे पहले जब आपकी डॉगी बच्चे देने वाली हो, आने वाले हों बच्चे, तो आप उनका सबसे पहले निकालिए। निकालने के बाद उसकी जो थैली होगी, उसको थैली को अपने हाथों से खोल दीजिए। खोलने के बाद उसमें से बेबी निकालिए। उसके बाद इनका नारा होगा, नारा बंधा हुआ आता है, तो उसमें आप उसके हाथ लगा के बाहर निकाल लीजिए। नारे को पहले आप किसी जो रील होती है सूजी की, उसका धागा लीजिए, उस धागे से उस नारे को बांध दीजिए। ज़्यादा पास से नहीं बांधना है। अगर आप ज़्यादा पास से बांधोगे तो ब्लडिंग ज़्यादा होगी, जिससे बच्चे का मरने का भी खतरा बहुत ज़्यादा होता है। ब्लडिंग बहुत ज़्यादा हो जाएगी, बच्चा आपका कमज़ोर हो जाएगा और मरने की कंडीशन में चला जाएगा। तो उसको थोड़ा दूर से ही काटिए, जिससे ब्लडिंग ना हो। काटने के बाद पहले आप उसको धागे से बांध दीजिए। उसके बाद पतला ब्लेड लीजिए और काफ़ी दूरी से जहाँ पे आपने बांधा हो उससे थोड़ा सा अलग करके उसको काट दीजिए। काटने के बाद बच्चे को हटा लीजिए। ऐसे ही आपको सेकंड बेबी के साथ करना है, सेम टू सेम। जैसे ही सेकंड बेबी हो उसका भी पहले नारा बांधिए, बांधने के बाद ब्लेड से काट दीजिए, जिससे ब्लडिंग ना हो और आपका बेबी स्वस्थ और हेल्दी बना रहे। आप देख सकते हैं कितने क्यूट बेबी हैं। देखिए देखिए, ये थैंक यू, धन्यवाद।